अगर आप उन लोगों में से हैं जो अपने लैपटॉप की हीट से परेशान हैं और अपना पाम जो है लैपटॉप के ऊपर रखने से घबराते हैं क्योंकि वो बहुत गर्म होता है, तो ये वीडियो आप लोगों के लिए है। ये वीडियो जरूर देखिएगा। इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप मॉनिटर कर सकते हैं कि अब हीट लेवल कितना है और कितना होना चाहिए, उससे कितना कितना नुकसान आपके लैपटॉप को हो रहा है, और उसके अलावा कैसे आप अपने लैपटॉप को ठंडा रख सकते हैं। तो शुरू करने से पहले सब्सक्राइब का बटन दबा दो सो दैट यू कैन गेट सच इन्फॉर्मेटिव टेक वीडियोस ऑन वीकली बेसिस फॉर श्योर। तो जब लैपटॉप लैब पे रख के यूज़ किया तो टांगों के बाल जले, तो ये आपकी प्रॉब्लम नहीं है, बहुत लोगों की प्रॉब्लम है। एंड दिस इज एक्चुअली बिकॉज क्योंकि बहुत सारे जब इलेक्ट्रॉनिक आइटम्स आप एक साथ इतनी छोटी सी जगह में पैक करने की कोशिश करते हो ना, आप समझ रहे हो मैं किस चीज़ के बारे में बात कर रहा हूँ, तो वहाँ पे हीट का इशू आता है, बहुत ज़्यादा होता है वो हीट का इशू। और हीट इशू से एक्चुअली में होता क्या है, सबसे पहली चीज़ जो होती है वो होता है प्रोसेसर जो होता है उसकी परफॉर्मेंस डिग्रेड होती है। जो प्रोसेसर बनाने वाली कंपनीज हैं, इंटेल है, AMD है, इन लोगों ने क्या बोला हुआ है कि जो प्रोसेसर जो है वो हीट ले सकता है 100 डिग्री सेल्सियस तक की, और उसके बाद उसको बहुत मेजर डैमेज हो सकता है। तो सबसे पहली चीज़ जो करने की ज़रूरत है वो है आप कोई यूटिलिटी डाउनलोड करिए, कुछ इस तरीके की यूटिलिटी, बहुत सारी यूटिलिटीज़ आती हैं जिससे आप CPU का जो टेम्परेचर है उसको मॉनिटर कर पाएँ। और आइडियल सिचुएशन क्या होगी कि वो 80 से 90 डिग्री सेल्सियस के आसपास रहे। 80 से 90 डिग्री का मतलब ये नहीं है कि आप अपनी लैब पे रखा और सारी 80-90 डिग्री आपके लैब पे निकल के आ रहा है। तो द मोमेंट इट एक्चुअली कम्स आउट ऑफ द सिस्टम इटसेल्फ, तो थोड़ा टेम्परेचर कम हो चुका होता है, तो आपको 80-90 डिग्री का टेम्परेचर नहीं सहन करना पड़ रहा है, उतना सिर्फ प्रोसेसर को करना पड़ा होता है, क्योंकि वो हीट सिंक जो होता है वो उसको डिस्ट्रीब्यूट कर देता है और उस तरीके से वो कुछ हद तक को ठंडा कर रहा होता है। तो ये सब तो ठीक है, 80-90 डिग्री तक तो जाना बहुत मुश्किल हो जाता है मेरे ख्याल से, बहुत लोग बोलेंगे इस चीज़ को। लेकिन क्या आप जानते हैं कि आपकी जो बैटरीज होती हैं वो 45 डिग्री से ऊपर का टेम्परेचर अगर लेंगी तो इन दैट केस दे बिकम इनएफिशिएंट। जो जितना वो थ्रूपुट दे सकती है उतना वो थ्रूपुट नहीं देंगी। अगर वो 3 घंटे की बैटरी थी तो वो 3 घंटे की जगह 2 घंटे ही काम करेगी या 1 घंटे काम करेगी। कुछ केसेस में ऐसा भी होता है कि 45 डिग्री से अगर ऊपर टेम्परेचर हो गया तो आपका जो लैपटॉप है वो चार्ज होना बंद हो जाएगा, वो सिर्फ बैटरी पावर पे काम करेगा। उसके अलावा जो आपकी बैटरी की लाइफ होती है वो उसमें डिग्रेड होनी स्टार्ट हो जाती है। प्रोसेसर का मैंने आपको बता ही दिया था कि वो भी डिग्रेड होना स्टार्ट हो जाता है। और ऐसे में गेमर्स सोचेंगे कि उन लोगों के पास कितनी लकी हैं वो लोग की कूलिंग सिस्टम है, सब कुछ है, सारा कुछ है। लेकिन आप लोग ये ज़रूर देख लीजिए कि जब आपका GPU लगा होता है तो कूलिंग सिस्टम उसको चाहिए होता है, ऑन टॉप ऑफ इट वो बहुत ज़्यादा हीटअप होता है। तो अगर वो भी हीटअप हो रहा है, सारा कुछ हीटअप हो रहा है, तो इन दैट केस आप लोगों को ध्यान रखना पड़ेगा कि आपका जो GPU है वो भी 80 to 90 डिग्री से ऊपर टेम्परेचर पे ना जाए। उसका भी आप यूटिलिटी के अंदर चेक रखिए, अदरवाइज जो आपका GPU है उसकी परफॉर्मेंस पे भी और उसकी लाइफ पे भी इम्पैक्ट पड़ेगा। सो मेकिंग श्योर ऑल दीज थिंग्स, आप अपने लैपटॉप की लाइफ बढ़ा सकते हैं और आप उसको लंबे टर्म के लिए यूज़ कर सकते हैं। तो आप लोगों ने ये भी सुना होगा कि कई बार जो बैटरी होती है वो हीटअप होकर वो ऐसे फूल जाती है। फूलने का रीज़न पता है क्या होता है? फूलने का रीज़न भी एक्चुअली में हीट ही होता है, क्योंकि वो हीट नहीं सहन कर पाती एक टेम्परेचर के ऊपर और वहाँ पे वो दिक्कत आनी स्टार्ट होती है। तो सबसे पहले क्या नहीं करना है? सबसे पहले ये नहीं करना है कि आप अपने लैपटॉप के ऊपर पानी डाल दो या कुछ कर दो, या धोना तो बिल्कुल नहीं है, गोपी बाबू नहीं बनना है, तो ये तो बिल्कुल नहीं करना है। उसके अलावा क्या करना है? करने के लिए सबसे पहले आपको क्या ध्यान रखना है कि आप जो है लैपटॉप को किसी हार्ड सरफेस पे रखें और ये ध्यान दें कि उसके नीचे थोड़ा सा स्पेस हो, सो दैट हीट जो है वो वेंट आउट कर पाए आसानी से। हीट अगर निकल रही है तो आपका सिस्टम जो है वो अच्छा काम भी करेगा, साथ ही साथ दिक्कत भी कम आएगी आपके सिस्टम के अंदर और आपके सिस्टम की लाइफ बढ़ेगी। एंड दैट एक्चुअली गिव्स यू गुड पोस्चर एज वेल एज कम्पेयर टू आप अपने लैप पे रख के उसे काम कर रहे हैं या बेड पे रख के उसे काम कर रहे हैं। बेड पे रख के, तकिए के ऊपर रख के, अगर ऐसी किसी सरफेस के ऊपर रख के अगर आप काम करोगे तो ऑब्वियसली इट इज़ गोइंग टू बी एन इशू, क्योंकि हीट जो है वो सिस्टम से बाहर नहीं निकल पाएगी। अंदर जो टेम्परेचर होगा वो बढ़ता जाएगा, बढ़ते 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 वो दिक्कत करेगा। उसके अलावा सेकंड पॉइंट क्या हो सकता है? सेकंड पॉइंट ये हो सकता है कि ऐसे जो मैंने बोला कि बिल्कुल एक अलग इंडस्ट्री भी स्टार्ट हो चुकी है इसको कूल रखने के लिए, तो आप लैपटॉप के साथ एक कूलिंग पैड ले सकते हैं, वो आप अपने लैपटॉप के साथ लगा के रख सकते हैं, सो दैट आपका जो लैपटॉप है उससे हीट जो है एफिशिएंटली निकलती रहे और आपका लैपटॉप का टेम्परेचर जो है वो मेंटेन रहेगा। कूलिंग पैड से एक्चुअली में आपके सिस्टम की लाइफ बढ़ती है। दैट इज़ वाई कूलिंग पैड की इंडस्ट्री इतनी बूम कर रही है, क्योंकि ये बहुत पॉपुलर है गेमर्स के अंदर, एज वेल एज दिस इज एक्चुअली वेरी पॉपुलर अमंग कोडर्स जो एक्चुअली हाई CPU इंटेंसिव काम करते हैं। उसके अलावा आप क्या कर सकते हैं? आप ये चीज़ का ध्यान रख सकते हैं जहाँ पे भी बैठ के आप काम कर रहे हैं वहाँ पे एक्चुअली में टेम्परेचर जो है वो कम हो,
वो इतना हाई ना हो। अगर 45 डिग्री से ऊपर अगर टेम्परेचर पहले ही है तो इन दैट केस दैट इज़ अफेक्टिंग योर बैटरी एनी हाउ। तो आप ध्यान रख सकते हैं कि उससे कुछ कम टेम्परेचर हो, सो दैट जो हीट सिस्टम से निकल रही है उसको वो टेम्परेचर जो है वो मैनेज कर पाए और काफ़ी हद तक सिस्टम को ठंडा रख पाए। इसके अलावा एक चीज़ और है जो आप कर सकते हैं। होता क्या है, बाय द टाइम आपका सिस्टम जब पुराना होने लगता है तो उसमें हीट ज़्यादा प्रोड्यूस होने लगती है। उसका रीज़न क्या होता है कि कई बारी जो फैन होता है, जो भी वेंट होता है, वहाँ पे डस्ट होता है। तो आप क्या कर सकते हैं, ऐसा कोई एयर प्रेशर आप ले सकते हैं। एयर प्रेशर अगर आप टूल लेंगे, उसको अगर आप अपने वेंट्स पे मारेंगे या अलग अलग जगहों पे मारेंगे तो उससे डस्ट निकल के आ जाएगी और वो जो हीट जो है वो वहाँ से पास हो पाएगी, क्योंकि वहाँ से हवा बाहर निकल सकती है। ऑन टॉप ऑफ इट, अगर उसके बाद भी आपको दिक्कत आ रही है तो आई वुड रिकमेंड आप अपना सिस्टम जो है उसका बैक कवर खोलिए, वहाँ पे देखिए कि कहीं पे और डस्ट तो नहीं है, उसको ब्रश से साफ़ कर दीजिए, सो दैट अगर वो साफ़ हो गया इन दैट केस हीट जो है वो बाहर निकल पाएगी सिस्टम से एंड योर सिस्टम विल बी परफॉर्मिंग बेटर। एक काम और कर सकते हैं आप लोग, अगर आप नहीं खोल सकते हैं सिस्टम को अपने आप से तो उसको सर्विस करवा लीजिए। सर्विस में वो क्लीनिंग करके दे देगा ऑटोमेटिकली एंड इट इज़ गोइंग टू बी रियली गुड फॉर यू। तो ये थे कुछ टिप्स, लेकिन एक बहुत ही इंपॉर्टेंट चीज़ मैं यहाँ पे आप लोगों को बताना चाहता हूँ। जब हम सिस्टम लेने जाते हैं तो हम ये देखते हैं कि स्पेक्स क्या है क्या नहीं है और वो सब चीज़ें, उसके अलावा देखते हैं कि कितना पतला है कितना छोटा है एंड एवरीथिंग, बट हम ये चीज़ कभी नहीं नोटिस करते कि उसमें एक्चुअली में रिव्यूज़ में लोगों ने हीट के बारे में कोई जिक्र किया है या नहीं किया है, कि उसमें हीट बहुत ज़्यादा आ रही है, बहुत जल्दी आ रही है या नहीं आ रही है। तो ये एक बहुत क्रूशियल पॉइंट होगा दोस्तों कि अगर आपका लैपटॉप जो है उसमें हीट जो है एक्चुअली में ढंग से पास हो रही है, उसके वेंट प्रॉपर्ली काम कर रहे हैं, उसके फैंस प्रॉपर्ली काम कर रहे हैं, हीट ढंग से पास हो रही है, इन दैट केस आपका जो सिस्टम है उसकी लाइफ ज़्यादा होगी। तो आपकी जो इन्वेस्टमेंट है वो आप ज़्यादा देर तक यूज़ कर पाएंगे एज़ कम्पेयर टू यूजिंग इट फॉर अ शॉर्टर टाइम। तो सिर्फ इतना मत देखिए कि वो दिखने में कैसा है और स्पेक्स कैसी हैं, उसके अलावा ये हीट जो है बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट है, क्योंकि वो कल को आपके पैरों के बाल जला सकता है। सो आई होप आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया होगा। पसंद आ गया तो लाइक कर दो, लाइक करने के साथ साथ सब्सक्राइब भी कर दो टेक विद एमके को, सो दैट मैं हर हफ्ते ऐसी वीडियोस लेके आप लोगों के पास आता रहूँ और आप लोगों का जो टेक ज्ञान है उसे बढ़ाता रहूँ। साथ ही साथ इस वीडियो को शेयर करना मत भूलना, सो दैट बाकी लोग जो नए लैपटॉप लेने जा रहे हैं या फिर जिन्होंने लैपटॉप ले रखा है और हीट से परेशान है उसका सोल्यूशन उन लोगों को मिल जाए। थैंक यू गाइस।